अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खलील इलियास। आप देख रहे हैं खलील इलियास प्रोडक्ट। मैं आज आपकी खिदमत में हाजिर हूं एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ, जो कि उन लोगों के लिए है जो कि परेशान हैं कि सिंध पुलिस डिपार्टमेंट आईटी कैडर में हमने डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए अप्लाई किया है और पीटीएस हमसे टाइपिंग टेस्ट कैसे लेगा, क्योंकि उन लोगों ने पहले के भी टाइपिंग टेस्ट दी नहीं है। तो उनको गाइडलाइन चाहिए, जो कि मैं इस वीडियो में आपको मुकम्मल जो रियल गाइडलाइन है वो आपको मैं करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर आपने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप मेरे वीडियो को भी लाइक कर दें, मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और कमेंट करें अपने जो क्वेश्चन है वो। तो फ्रेंड्स, आप ये याद रखें कि आज मैं सिर्फ आपको ये बताने वाला हूँ कि टाइपिंग टेस्ट पीटीएस कैसे लेता है। मैं वो सारा तरीका आपको बताने वाला हूँ अच्छे से। अगर आपको टाइपिंग करने में दिक्कत होती है और टाइपिंग फास्ट कैसे करनी है वो अगर आप चाहते हैं तो फिर आप कमेंट करें, मैं उसके लिए आपके लिए अलग से एक ट्यूटोरियल लाजमी बनाऊंगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि हमारी जो टाइपिंग टेस्ट है ये मैंने ओपन कर दिया है। तो फ्रेंड्स, इस पर कैसे टाइपिंग टेस्ट ली थी, तो जब हम टाइपिंग के लिए गए तो लैपटॉप में कीबोर्ड कनेक्टेड थे और हमारे पास जो है टाइपिंग टेस्ट में 2 मिनट की टेस्ट लगी हुई थी और वो थी आर यूर टाइपिंग स्किल्स हंटिंग यूर जॉब अपॉर्चुनिटीज़। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको थोड़ी गाइडलाइन करना चाहता हूँ कि मैंने क्या किया था कि मैंने जो 10 या 15 दिन बचे थे अभी टाइपिंग टेस्ट में, तो मैं आइस ऑफ फेबल्स पे टाइपिंग कर रहा था। मैं कर तो टच टाइपिंग रहा था, ब्लाइंड टाइपिंग कर रहा था, लेकिन फिर भी ये था कि मैं ये इसी पे ही टाइपिंग कर रहा था। और जब रात को मुझे पता चला कि ये वाला पैराग्राफ आने वाला है तो फिर मैं कंफ्यूज हो गया और मैं फेल हो गया। तो दोस्तों, मैं आपको ये बताता चलूँ कि आप जो है किसी भी एक पे टाइपिंग नहीं करें, लेकिन आप ये 2 मिनट की आप 5 मिनट की लगा लें। तो आप डेली जो है इसको चेंज करें, आप डेली आधा घंटा टाइपिंग कर लें और वो मुख्तलिफ पे हो, मतलब कि इस पे की। तो ऐसे आप स्टेप बाय स्टेप सभी भी कर दें और फिर से ये दोहरानियाँ लगा दें। तो फ्रेंड्स, मैं आपको इस पे करके दिखाता हूँ कि आर योर टाइपिंग स्किल्स हंटिंग यूर जॉब अपॉर्चुनिटी। आपको पता होना चाहिए कि टाइपिंग के लिए जो ये 35 वर्ड पर मिनट देते हैं या फिर जो भी इनकी क्राइटेरिया होती है, तो ये उसको बिल्कुल फॉलो करते हैं। क्योंकि मैंने जो है 34 वर्ड टाइप किए थे और मैं फेल हो गया था। मैं जामशोर से था, मैंने 7 टॉप पे मार्क्स ली थी रिटन में। और उसके बाद जब हमारा टाइपिंग हुआ तो सिर्फ और सिर्फ 4 लड़के जो हैं वो इंटरव्यू में पास हुए, 4 लड़के ही जो है वो टाइपिंग पास कर सके थे। तो फ्रेंड्स, उसके बाद जो है वो मेरिट पे फिर वैकेंसीज दी होंगी। तो इतनी अहमियत है टाइपिंग टेस्ट की। तो फ्रेंड्स, टाइपिंग कैसे करते हैं वो आप बाद में पूछिएगा, मैं आपको बताऊंगा। तो आर योर टाइपिंग स्किल जो है ये लगा हुआ था, तो स्टार्ट टेस्ट किया था हमने। तो उन्होंने बोला कि थोड़ा सा टाइप करके देखें कि कीबोर्ड सही काम कर रहा है। हमने चेक किया, हाँ बिल्कुल सही काम कर रहा है। तो उसके बाद जो है उन्होंने ECS किया, ECS करके फिर से हमें जो है यही टेस्ट लगा के दी 2 मिनट की और हमें बोला कि हम 3 तक गिनती करें फिर आप टाइप करना शुरू कीजिएगा। तो 1 2 3। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि मेरी टाइपिंग टेस्ट जो है अभी 45 आई है। वैसे मेरी टाइपिंग टेस्ट 50 से अप है, लेकिन मैंने बहुत दिनों से टाइपिंग नहीं की है। तो आप रेगुलर टाइपिंग करें तो आपकी टाइपिंग परफॉर्मेंस जो है वो बढ़ती जाएगी। तो सॉरी, मेरी जो टाइपिंग टेस्ट है उसकी जो रिज़ल्ट आई है वो 43 आई है और उसके साथ साथ जो एक्यूरेसी है वो मेरी 95 है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको तरीका समझ आ गया होगा। तो दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।